4 है। चार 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 4 से 3 पे लेके जा रहे हैं हाँ? अच्छा अच्छा हाँ अच्छा मतलब ये जो आए हैं 4 से 3 नंबर प्लेटफॉर्म पर ले जा रहे हैं, वहाँ कौन सी गाड़ी खड़ी है? छपरा की गाड़ी है, 3 नंबर ठीक है। उस पर लेके जा रहे हैं। हेलो सौम्या, जयदीप गुप्ता बोल रहा हूँ, ये हमारी वॉर रूम से। हाँ हाँ